बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुबह पंजाब के मौसम की बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों में कल शाम रात गरज चमक के शदीद तूफ़ान तश्कील पाए, जिसकी वजह से बाज़ इलाकों में हल्की से दरमियानी और बाज़ जगहों पर तेज़ से तूफ़ानी बारिश रिकॉर्ड की गई। बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश भी हुई। ताहम बारिशों का फोकस अब पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों के साथ साथ जनूबी इलाकों पर भी फैल रहा है, जिसकी वजह से आने वाले 24 से 36 घंटों के दौरान पंजाब के ज्यादातर अजला में मतला जुजवी अबर आलूद रहेगा। इस दौरान मरी रावलपिंडी, जेहलम, अटक, चकवाल, सरगोदा, मियांवाली, फैसलाबाद, छंग, टोबा टेक सिंह, बहावलनगर, नारोवाल, सियालकोट, साहिवाल, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, लाहौर, लिया, भकर समेत शुमाल मशरकी, बालाई और वस्ती पंजाब समेत बाज़ जनूबी पंजाब के इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। याद रहे कि पंजाब के शुमाल मशरकी इलाकों में मूसलाधार बारिश की वजह से शदीद तूफ़ानी और सैलाबी सूरत हाल का भी खतरा है। आने वाले 3 से 4 रोज़ पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिशें जारी रहेंगी। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।